So hi, today we have Tushar Mehra with us and he wants to share his feedback. So go ahead Tushar, you want to say something to the viewers? गुड इवनिंग एवरीवन, माय नेम इज तुषार मेहरा एंड मैंने जो कायरोप्रैक्टिक सेशंस थे उसके बारे में 2 महीने पहले करके सर्च करना शुरू करता। बेसिकली मैं बॉक्सिंग भी सीखता हूँ पिछले 3-4 महीने से, और ये इशू जो मेरा था ये पिछले 6 महीने पहले शुरू हुआ था। जिम के अंदर डेड लिफ्टिंग और हैवी स्क्वाट्स के थ्रू मेरे को जो मेरा एसआई जॉइंट था उसमें स्ट्रेन आना शुरू हो गया था। पहले मैं इसको बहुत लाइटली लगता था, मुझे लगता था कि कुछ इतना बड़ा इशू नहीं है, लेकिन धीरे धीरे वो पेन सिवियर होने लग गया, मेरी मूवमेंट बहुत सारी रिस्ट्रिक्ट होने लग गई। और जब मैंने इसके बारे में थोड़ा जानने की कोशिश करी तो मैंने उसके बाद फिर अपनी बैक की कुछ मूवमेंट जैसे डेडलिफ्ट हो गई, हैवी स्क्वाट्स हो गए, वो बंद कर दिए। लेकिन फिर मैंने साथ साथ थोड़ा योगा करा, लेकिन देखा कि इसमें कुछ बेनिफिट नहीं आ रहा। तो मैंने सर्च करा कि कैसे सॉल्व हो सकता है। तो सबके एक ही ऑप्शन, मुझे सब एक ही सजेशन दे रहे थे कि कायरोप्रैक्टर के पास जाइए, आप वो इस चीज को अच्छे से सॉल्व करते हैं। तो मैं बहुत ज्यादा डाउटफुल था कि मतलब मुझे जाना चाहिए कि नहीं, या फिर करना चाहिए। लेकिन फिर मेरे एक फ्रेंड थे, उन्होंने भी सजेशन दिया कि कायरोप्रैक्टिक इस चीज में बेस्ट है। कोई भी मतलब हमारी फैमिली जो हम देखे तो वो बहुत ऑर्थोडॉक्स थिंकिंग पे लेते हैं कि मतलब डॉक्टर तो वही होते हैं जो क्लिनिक पे बैठते हैं, लेकिन जो कायरोप्रैक्टर होते हैं वो बिल्कुल अलग होते हैं। और वो जो स्पेशली हम जिम की लाइफ में देखा जाए तो हम कायरोप्रैक्टिंग को इतना ज्यादा सीरियस नहीं लेते, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब मैंने अपने सेशंस लेने शुरू करे, आज मेरा 9th सेशन है, और मैं कह सकता हूँ कि मेरी जो प्रॉब्लम है वो एक तरह से 100% सॉल्व हो चुकी है। सर ने मुझे खुद सजेस्ट किया कि आप वापस स्क्वाट और डेडलिफ्ट करना शुरू करो, और जब मैंने उसे शुरू करा तो मैं ये कहता हूँ कि पहले जो मेरे को बहुत सीवियर पेन होता अब वो बिल्कुल जीरो हो चुका है। और अभी भी मेरे सेशंस बचे हैं, लेकिन सर खुद कहते हैं कि आप करते रहो, वर्क करते रहो और शुरू करो। सर ने थोड़े टाइम मुझे कहा था कि कहते हैं आप मुझे एक्सरसाइज बताइए, यानी एक्सरसाइज करना है। इस चीज का अगर पेन हो तो सर मुझसे रेगुलर पूछते थे कि आपको कितना पेन हो रहा है, कैसे हो रहा है। और जो मैं भी इनको कुछ सब कुछ बताता था कि मेरे अगर इस दिन पे ऐसा पेन हुआ तो उसको सीरियस लेते थे, और उस चीज से रिलेटेड मुझे सॉल्यूशन देते थे। उन्होंने मुझे कोई भी ऐसी कोई मेडिकेशन या किसी चीज में रखा, उन्होंने कहा आप एक हेल्दी लाइफस्टाइल जिए, आप अपने आप को कंट्रोल करिए, अपने वेट पे कंट्रोल करिए, और आप अच्छे से हमारे पास आके सेशंस लीजिए। और मैं जो करा उनकी बात फॉलो करी, और मेरा जो पेन है वो बिल्कुल जीरो हो गया। तो मैं जो मेरे फ्रेंड्स हैं, और मैंने अपने बहुत सारे फ्रेंड्स को सजेस्ट भी करा सर के पास, मेरी मदर भी सर के पास मेरे थ्रू आई, और उनका भी पेन अब बहुत कम होने लगे। उनके जो हील्स प्रॉब्लम थी, और उनको 2 साल से थी। उन्होंने बहुत सारे डॉक्टर्स को दिखाया, एलोपैथी, होम्योपैथी सब करा, लेकिन वो सही नहीं हुआ। लेकिन सिर्फ 4 सेशन में उनका पेन बहुत कम होने लग गया है, और थैंक्स टू सर। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेरे जितने भी फ्रेंड्स हो और जितने भी लोग आप देख रहे हैं, आप प्लीज कायरोप्रैक्टिक आइए, अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करिए। क्योंकि ये जो ऐसी चीज है, ये इन चीजों को, आपकी बैक हो गई, आपके जो स्पाइन हो गई, आपके नी हो गए, आपके बॉडी की ऐसी प्रॉब्लम्स, ये दवाइयों से सही नहीं हो सकती। इनके लिए स्पेशलिस्ट डॉक्टर होते हैं, और वो हमारे सर जैसे हैं। Right. Thank you so much Tushar. Thank you.